अगर आप बहुत ज़्यादा सर्दी, खांसी, जुकाम, बलगम, कफ से परेशान हैं, तो इस अदरक और तुलसी वाले नुस्खे को ज़रूर आज़मा के देखिएगा फ्रेंड्स। पुरानी से पुरानी खांसी, सर्दी, कफ भी खत्म हो जाता है इससे। और ये मेरा बनाया हुआ नुस्खा नहीं है, ये सदियों से चलता रहा दादी-नानी के ज़माने से। कच्ची हल्दी, अदरक, तुलसी ये सब कफ को निकालने वाली चीज़ें हैं। बहुत पहले से लोग देते आ रहे हैं इसको। तो इसको एक गोली के रूप में बना दिया है, जिससे बच्चे भी इसको बड़े आराम से खा लेंगे। स्वादिष्ट भी है और बहुत बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो यहाँ पर इसको बनाने के लिए 150 ग्राम एकदम ताज़ा-ताज़ा अदरक ले लेना है। अदरक एकदम फ्रेश होना चाहिए। इसको अच्छे से धो लेना है और छील लेना है। साथ ही साथ ले लेनी है 50 ग्राम कच्ची हल्दी। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है कच्ची हल्दी। तो सबसे पहले इन सबों को छील देना है। अच्छे से धो के छोटे-छोटे टुकड़े में काट लेना है। और अगर आपको कच्ची हल्दी नहीं मिलती है, विंटर में तो आसानी से मिल जाता है, बाकी सीजन में अगर नहीं मिलता है तो आप 1 चम्मच हल्दी पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। तो अच्छे से छील दिया है, धो कर के इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं। अब एक मिक्सी का जार ले लेना है, इसमें अदरक और हल्दी को डाल देना है। साथ ही साथ डाल देना है आपको तुलसी के पत्ते। अगर तुलसी के पत्ते घर में हो तो ताजे-ताजे पत्ते थोड़े से ले लीजिएगा। उसको भी डाल देना है और अच्छे से सब चीज़ों को ग्राइंड कर देना है। और ये देखिए दोस्तों एकदम बारीक पेस्ट बन गया है। अगर टुकड़े रह गए हो तो चून करके निकाल दीजिएगा। अब एक पैन में इस पेस्ट को डाल देना है। यहाँ पे नॉन स्टिक पैन मैंने यूज़ किया है। भूनने पर ये नीचे चिपकता नहीं है, यही रीज़न है। अगर आप लोहे की या स्टील की कढ़ाई लेते हैं तो थोड़ा सा घी डाल दीजिएगा। तभी इस मिक्सचर को डालिएगा और अच्छे से 3-4 मिनट भून देना है, ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। लगभग 4 मिनट हो चुके हैं, एकदम अच्छे से भून दिया है। देख रहे हैं ना, जो भी पानी था वो सूख गया है और बहुत ही अच्छे से भुन गया है। तो इस स्टेज पर अब इसमें गुड़ ऐड कर देना है। गुड़ तो आपको पता ही होगा कि बहुत ही फायदेमंद होता है डाइजेशन के लिए, हेल्थ के लिए। साथ ही साथ ये लंग्स या रेस्पिरेटरी जो भी इन्फेक्शंस होते हैं उससे भी बचाता है, प्रिवेंट करता है। लीवर के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, पेट के लिए अच्छा होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर यही रीज़न है कि मैंने चीनी का इस्तेमाल नहीं किया है, गुड़ डाला है। तो थोड़ी ही देर में देख रहे हैं ना, गुड़ मेल्ट होना शुरू हो गया है। थोड़ी ही देर में इसका कलर चेंज होने लगेगा, गुड़ अच्छे से मेल्ट होने लगा है। अब इसको 7-8 मिनट मीडियम फ्लेम पे अभी और इसकी कुकिंग करनी है। 7-8 मिनट के बाद देख लीजिए, पहले से गाढ़ा हो गया है ये काफ़ी। अब इसमें 1 छोटी चम्मच काला नमक डाल दिया है। ये डाइजेशन के लिए भी बड़ा अच्छा होता है, टेस्ट के लिए भी। साथ ही साथ आधी छोटी चम्मच इसमें रॉक सॉल्ट डाला है। ये कफ, सर्दी, खांसी के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देना है। अब इसमें डाल देना है 1 छोटी चम्मच गाय का घी। कफ कोल्ड के लिए गाय का घी बहुत ही बढ़िया माना जाता है। ऐसे भी गाय के घी में दादी नानी ब्लैक पेपर को डाल करके खिलाती थी, जिससे ये बहुत ही ज़्यादा फायदा करता है। तो अगर आप चाहें तो इसमें आधी छोटी चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर भी डाल सकते हैं। और सारी चीज़ों को मिक्स करके अभी सिर्फ 2 मिनट और पकाना है। 2 मिनट फिर से हो चुके हैं और ये बनके बिल्कुल तैयार हो गया है। देख रहे हैं ना कितना गाढ़ा हो गया है, पैन को छोड़ने लगा है। अब इससे ज़्यादा इसकी कुकिंग करने की ज़रूरत नहीं है, स्विच को ऑफ कर देना है। टोटल 15 मिनट लगा है शुरू से लेकर अभी तक में। देख रहे हैं ना, इसका थिकनेस काफ़ी थिक हो गया है। इससे ज़्यादा गाढ़ा करने की ज़रूरत नहीं है, स्विच को ऑफ कर देना है। अब यहाँ पर मेरे पास एक बटर पेपर था, उसको बिछा लिया है। चम्मच से थोड़ा-थोड़ा मिक्सचर लेते जाना है, इसमें डालते जाना है। अगर आपके पास ये नहीं हो तो कोई बात नहीं, थाली में थोड़ा-सा घी लगा के चिकना कर लीजिए। उसमें थोड़ा-थोड़ा सा बैटर को डालते जाना है। थोड़ी देर में अपने आप ये फैल जाता है और 15 मिनट में सूख भी जाता है। अब इसको निकाल के दिखा रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम आसानी से निकल जाता है और ये बहुत ही बढ़िया जिंजर कैंडी बनके तैयार हो गया है। बहुत टेस्टी भी है और बहुत हेल्दी भी है। अगर आपके पास 1 चम्मच मिश्री का या चीनी का पाउडर हो तो थोड़ा सा ऊपर से डस्ट कर दीजिएगा, दिखने में भी काफी अच्छा हो जाता है। थोड़ी सी मिठास भी बढ़ जाती है, तो बच्चे आराम से खा लेंगे इसको। और फाइनली हमारी कैंडी बनके तैयार हो गई है, जिसको हमने तुलसी के पत्ते, अदरक, हल्दी और गुड़ से बनाया है। चीनी का इस्तेमाल भी नहीं किया है। लास्ट में मैंने थोड़ा सा मिश्री का पाउडर डाला था।
तो बहुत हेल्दी है और इसको आप एयर टाइट कंटेनर में भर के बहुत दिनों तक स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी खराब नहीं होता है। स्टोर कैसे करना है वो देख लीजिए। तो बटर पेपर बिछा करके तब रखिएगा ताकि एक दूसरे से चिपके नहीं, और इसको आप महीनों इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल भी ये खराब नहीं होता है। तो बड़े लोग बड़ी गोली खाएं, अगर छोटे बच्चे हों तो उनको आधा तोड़ करके दीजिएगा या छोटी गोली बना करके ही रखिएगा। तो अब जब भी गले में कोई परेशानी हो, खराश हो, सर्दी खांसी जुकाम हो, तो इसका सेवन जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स, डेफिनेटली बहुत फायदा करेगा। घर की चीजों से बना हुआ है तो इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। तो फ्रेंड्स इसका सेवन जरूर कीजिए, लेकिन हाँ ध्यान रख करके, काफ़ी गर्म होता है, सारी चीज़ें जो भी बनाने में डाली गई हैं वो गर्म है, तो थोड़ी क्वांटिटी में ही खाना है शुरुआत में। शुरू के 1 से 2 दिन एक ही गोली खाइए, फ़ायदा करने लगे तब जाके इसको 2 कर दीजिए, मतलब एक सुबह एक शाम खा सकते हैं। बहुत जल्दी ये फ़ायदा करेगा, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको।